अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारे पास है जीन्स थाको मॉडल 2008 मॉडल। एक कस्टमर कंप्लेन की गाड़ी स्टार्ट नहीं होता, तो मैं चेक भी करवाता हूँ आप लोगों के साथ। इग्निशन ऑन है, ये नो क्रैंक। तो जो कोड आ रहा है ऑक्सीजन सेंसर का आ रहा है, लेकिन इसका कोई इशू नहीं है स्टार्टिंग के साथ। इंजन में इसका ये आता है और ट्रांसमिशन में इसका क्लियर है। तो अभी कोड भी नहीं आते और गाड़ी आगे सला भी नहीं मारते हैं। तो अभी इसका हम क्या करेंगे, एक्शन टेस्ट पे जाएंगे। पहले इसका हम चाबी स्विच चेक करेंगे कि इधर से करंट जाते या नहीं जाता है। तो एक्शन टेस्ट को हम आगे इधर हम चेक करेंगे। स्टार्टर रिले ये सेलेक्ट किए, तो आप इधर से डायरेक्ट भी स्टार्ट कर सकते हो। अगर तुम्हारी चाबी स्विच में फ़र्क है तो आप इधर ये ऑन लेके है ना स्टार्टर रिले, तो इधर आप इधर ये ऑन पे क्लिक करें तो ये इधर ऑन सिग्नल देंगे। ये सभी करता हूँ मैं ऑफ होगी। फिर दोबारा मैं इधर से स्टार्ट करूँगा ये, लेकिन इसका जो मसला है वो चाबी स्विच में नहीं है। फिर दोबारा मैं चाबी स्विच भी चेक करवा के देता हूँ। ये जैसे मैं इधर चाबी को स्टार्ट पोजीशन भी करता हूँ, इधर आप लोग देख सकते हैं ऑन आ गई है, ऑफ हो गई है, ऑन हो गई। तो इससे हमें ये पता चलता है कि हमारा जो चाबी स्विच है वो परफेक्ट काम करता है। और जो गियर न्यूट्रल पार्किंग न्यूट्रल स्विच है ये भी अभी मैं चेक करवाता हूँ। फिर गाड़ी जो है ना पार्किंग है आर होगी। और इधर आप लोग देख सकते हैं, इधर इसने लिखे कि इन गियर। अभी मैं करता हूँ इसको पार्किंग, ये पार्क न्यूट्रल स्विच भी आ गया। तो इससे हमें ये भी कन्फर्म हो जाता है कि हमारा जो गियर का जो शिफ्टर है वो भी क्लियर है। तो इसका जो फॉल्ट अभी इसको मैं आप लोग सर्च चेक करवाता हूँ। ये इसका फिज बक्स है और इधर इसका ये स्टार्टर है, ये आप लोग देख सकते हैं ये स्टार्टर है। ये इसका रिले भी हमने चेंज किए, मसला हल नहीं हुआ। और ये इसका फ्यूज़ है। तो अभी इसको मैं करता हूँ डायरेक्ट, इसको करंट दूंगा ना तो ये ऑटोमेटिक स्टार्ट होगा। इस फ्यूज़ से गाड़ी डायरेक्ट स्टार्ट हो जाता है, लेकिन जब मैं इसको बंद करूँगा चेक इंजन लाइट वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है। अभी मैं करता हूँ गाड़ी को बंद, दोबारा स्टार्ट करूँगा, ये स्लिप नहीं मारेंगे। तो इसका जो मसला है वो BCM में आगे जो फ्रंट में जो इसका फ्यूज़ बॉक्स है उसमें फॉल्ट है। चलो इसको खोले तो स्टेप बाई स्टेप आप लोगों के साथ में शेयर करूँगा। तो अभी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगा कि इसका जो प्रॉब्लम किधर है। ये जो फ्यूज़ बॉक्स है ये वाला मसला इधर है सारा। अब इसको हम खोल लेते हैं, फिर आप लोगों के साथ में स्टेप बाई स्टेप आप लोग देख सकते हैं। इसका फ्यूज़ बॉक्स हमने खोल दिए, तो ये इसका बॉक्स है और ये इसका ग्रिप। तो अभी इंशाल्लाह इसको हम खोलेंगे, आप लोगों के साथ में चेक करूँगा कि इसमें अंदर क्या जला हुआ है। इसमें स्मेल आ रहा है जो है ना, ये जला हुआ है। अब सामने खोल दिए, तो इसका जो फॉल्ट था वो आप लोगों के साथ में चेक करवाता हूँ। ये वाला रिले है, ये वाली ये डैमेज था। इसका जो पुराना फ्यूज़ बॉक्स है यही है, तो हमने चेंज किए WT और ये लगाया है WT। अभी गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, चेक करेंगे मसला हल हो गया नहीं हुआ। स्विच ऑन हो गया, भी देख रहे हैं माशाल्लाह हो गया स्टार्ट। दोबारा बंद करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो इसका प्रॉब्लम था फ्यूज़ बॉक्स का। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते होगा।